ये अनबॉक्सिंग के सैमसंग गैलेक्सी S23 अल्ट्रा की। बॉक्स में यूज़र मैनुअल और डाटा केबल के अलावा कुछ नहीं मिलता है। कैमरा कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा मिलता है इस स्मार्टफोन में, और फोटोज़ की बात करें तो काफ़ी तगड़ी फ़ोटो आती है इस फ़ोन में। अभी तक का सैमसंग का सबसे महंगा फ़ोन है ये। प्रोसेसर की बात करें तो स्नैपड्रैगन 8 Gen 2 प्रोसेसर मिलता है इस फ़ोन में, जो कि काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर है, और 5000 mAh की बैटरी मिलती है इस फ़ोन में। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। ऐसे अनबॉक्सिंग वाली वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।